गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको दिखाऊंगी एक बहुत ही अच्छी वीडियो जो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। तो कल मेरा टीचर्स डे है, मैम को मैं गिफ्ट देने वाली हूँ। मैम के लिए मैं गिफ्ट अभी पैक कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं अपना क्रेयॉन दिखाती हूँ आपको। ये मैं अपने स्कूल पार्टिसिपेट में पहन के जाऊंगी। और ये ब्रेसलेट भी। और मेरा सब चीज़ हो चुका है रेडी। अब मैं सब चीज़ रेडी करूंगी और अपने मैम के लिए गिफ्ट करूंगी अपना रेडी। ओके, आज ही मैं कर लेती हूँ क्योंकि टीचर्स डे में लेट हो जाता है गिफ्ट पैक करने में, इसलिए मैं आज ही कर लेती हूँ। कल टीचर्स डे में मैं बहुत अच्छी बनने वाली हूँ। और ये मेरी डॉल भी जाएगी। एंजल, मैं एंजल हूँ, ठीक है। एंजल है ये और मैं भी एंजल हूँ। और पार्टिसिपेट में मैं ना एंजल बनने वाली हूँ और क्राउन पहन के मैं और अपना ब्रेसलेट और अपना विंग्स लगा के बिछाऊंगी। ओके, और मेरे कैमरा में तो सब चीज दिखाई देना है। और मेरी फ्रेंड ने एक मुझे पार्टिसिपेट के लिए बुलाया है और मैं पार्टिसिपेट उसके करने के लिए आज ही जा रही हूँ और इसके लिए भी मैं गिफ्ट पैक करती हूँ। ओके, मेरी मम्मा ने बोला ठीक है गिफ्ट पैक कर लो अपनी मैम और फ्रेंड के लिए। तो मैंने बोला ओके मम्मा, ओके बाय।